गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल हेल्थ लाइन। तो आज जिस टॉपिक पर मैं आप सबके लिए वीडियो लेकर आई हूँ वो टॉपिक है व्हाई डू वी हिकअप्स। हमें हिचकी क्यों आती है। फ्रेंड्स, हिकअप्स यानी हिचकी हमारी बॉडी में बहुत सारे फंक्शनिंग्स होते हैं, प्रोसेसेस होते हैं जो हमारी बॉडी को कंट्रोल रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा मैंडेटरी होते हैं। तो आज हम ये भी बात करेंगे कि हिकअप्स भी हमारी बॉडी का एक प्रोसेस है, वो कैसे होता है, क्यों होता है, हाउ टू गेट रिड ऑफ दिस, हम सब के बारे में ब्रीफली एक्सप्लेन करेंगे आपको। सो पहले आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए चैनल को, और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे न्यू अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे व्हाई इट हैपन्स, हमें हिचकी आती क्यों है, ऐसा क्या प्रोसेस होता है जिससे हमें हिकअप्स स्टार्ट हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, पहले मैं आपको बता दूं हिकअप्स आने का जो मेन बॉडी में पार्ट होता है प्रेजेंट, वो होता है डायफ्राम। फ्रेंड्स, डायफ्राम के थ्रू जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन का प्रोसेस होता है वो स्टार्ट होता है। तो फ्रेंड्स, डायफ्राम एक ऐसा पार्ट है जिससे हम एयर को इनहेल कर सकते हैं और एक्सहेलिंग के प्रोसेस में भी ये हेल्प करता है। सो जब हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं तो ये कंट्रैक्ट हो जाता है, और जब हम कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं तो ये रिलैक्स हो जाता है। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा पार्ट है जो हमारी लंग्स और एब्डोमेन के बिटवीन प्रेजेंट होता है। इससे क्या होता है, जब हम एयर को इनहेल करते हैं तो जब हम और ये डायफ्राम के थ्रू कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, लेकिन फिर जब हम एक्सहेल करते हैं तो एक्सहेल करने से जो एयर होती है वो वॉइस बॉक्स के पास रश आउट हो जाती है, जिससे हमारी वोकल कॉर्ड सडनली क्लोज हो जाती है। फिर हमारा उससे डायफ्राम जो होता है वो इरिटेट हो जाता है, डिस्टर्ब्ड हो जाता है, जिससे हमें हिकअप स्टार्ट हो जाते हैं। बेसिकली फ्रेंड्स, डायफ्राम एक डोम शेप्ड मसल है जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है। फ्रेंड्स, नॉर्मली जो हिकअप्स आते हैं वो एयर के थ्रू ही आते हैं, एयर की वजह से ही आते हैं। फिर जब हम एक्सहेल करते हैं तो वो जो एयर होती है वो माउथ और नोज़ के थ्रू रश आउट हो जाती है। सो इससे क्या होता है ना कि हमारा जो डायफ्राम होता है वो कई बार डिस्टर्ब हो जाता है, वो अच्छी तरह से एयर को सक नहीं कर पाता और एक्सहेलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, जिससे वो सडनली वोकल कॉर्ड्स क्लोज हो जाती हैं और हमारे डायफ्राम क्लोज हो जाता है और रिलैक्स नहीं कर पाता, जिससे हमें हिकअप्स स्टार्ट हो जाते हैं। सो अब हम बात करते हैं कि हाउ इट हैपन्स, इसके सिम्टम्स क्या है, ऐसा हम क्या करते हैं जिससे हमें हिचकी आ जाती है, हिकअप स्टार्ट हो जाते हैं। फ्रेंड्स, आप देख लीजिए डायफ्राम एक डोम लाइक मसल है। सो अब हम बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। फ्रेंड्स, जब आप बहुत ज़्यादा अमाउंट में कोई मील को इनटेक करते हैं या बहुत ही क्विकली किसी चीज़ को खाते हैं, उससे आपको हिकअप स्टार्ट हो सकते हैं। फ्रेंड्स, हिकअप्स जो होते हैं वो इमोशंस की वजह से भी आते हैं। जो डायफ्राम होता है वो स्ट्रेटली जो होता है वो ब्रेन के साथ अटैच होता है, उसकी नर्व जो होती है वो ब्रेन तक जाती है, जिससे डायफ्राम के इफ़ेक्ट पड़ने से ब्रेन पर भी इफ़ेक्ट पड़ता है। यानी अगर आप ब्रेन पर, अगर आपको कोई स्ट्रेस है, अगर आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं या नर्वस है, उसका इफ़ेक्ट आपके डायफ्राम पर पड़ेगा, जिससे आपको हिकअप्स आ सकते हैं। और थर्ड पॉइंट है, अगर आप बीवरेजेस, कार्बोनेटेड बीवरेजेस को ज़्यादा इनटेक करते हैं उससे भी आपको हिकअप्स आ सकते हैं, या आप टू मच अल्कोहल को इनटेक करते हैं तो। और स्ट्रेस, नर्वस, एक्साइटमेंट, ये भी कुछ सिम्टम्स हैं जिससे आपको हिकअप स्टार्ट हो सकते हैं। सो अब हम बात करते हैं कि हाउ टू गेट रिड ऑफ दिस। फ्रेंड्स, सभी बोलते हैं कि
अगर आप अपसाइड डाउन हैंग होते हैं या अगर आपको एकदम शॉक लगता है तो आपको हिकअप स्टार्ट हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करता है। ये लोगों ने सिर्फ अपने आप से बनाया है कि इससे हिकअप्स ठीक हो जाएंगे। ऐसा साइंटिफिकली कुछ भी प्रूव नहीं हुआ है कि ऐसे शॉक में आने से या अपसाइड डाउन हैंग करने से आपके हिकअप्स जो होते हैं वो ठीक हो जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता। कई बार ऐसा इनकेस हो जाता है, कई बार कुछ ऐसा हो जाता है कि जिससे हिकअप स्टार्ट होते हैं वो ठीक हो जाते हैं, लेकिन 90% ऐसा नहीं होता। वो कुछ केसेस में ऐसा इंटरनली आपके जो वोकल कॉर्ड होती है वो ओपन हो जाती है जिससे आपके हिकअप्स ठीक हो जाते हैं, लेकिन ऐसा कोई साइंटिफिकली कोई इलाज इसका नहीं है। मैं आपको बता दूं कि जो साइंटिस्ट है उन्होंने ये प्रूव किया है कि अगर आप अपनी ब्रेथ को कंट्रोल करके रखें, होल्ड करके रखें, तो आपके हिकअप्स ठीक हो सकते हैं। या फिर आप अपने जो ब्रेथ है वो पेपर बैग में ले सकते हैं, लेकिन अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो वेल एंड गुड। इससे क्या होता है ना कि जो हमारी बॉडी में जो कार्बन डाइऑक्साइड बिल्डअप हो जाती है एक्सेलिंग के लिए, वो हमारे लंग्स में होती है। उससे क्या होता है कि हमारा जो डायफ्राम होता है वो एकदम रिलैक्स कर जाता है। जब हमें हिकअप्स आते हैं तो डायफ्राम रिलैक्स नहीं कर पाता, क्योंकि वो वोकल कॉर्ड के साथ रश आउट करके जो मैंने आपको प्रोसेस बताया वो होता है। इससे क्या होता है ना, फिर हमारी जो कार्बन डाइऑक्साइड बिल्डअप हो जाती है लंग्स में, जिससे जो डायफ्राम होता है वो रिलैक्स कर जाता है, जिससे इजीली एक्सेल एयर की जा सकती है। और ये बोथ टेक्निक्स जो हैं वो बिल्कुल ठीक है हिकअप्स ठीक करने के लिए। लेकिन अगर आपको ये दो टेक्निक्स से भी हिकअप्स ठीक नहीं हो रहे, आपको सेवरल डेज तक कॉन्टिन्यूसली हिकअप्स आई जा रही है, तो आप इमीडिएटली डॉक्टर से मेडिकेशन स्टार्ट कर दीजिए, सो दैट आपको कोई आगे जाकर प्रॉब्लम ना आए। Friends, that's my today's video. If you like my video, please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.